Prathamesh came to Shark Tank and won the hearts of the entire nation. But Prathamesh always wanted to spend time with his favorite shark, and we just couldn't say no. पूरी दुनिया ये बात जानती है कि मैं अमन गुप्ता सर का बहुत बड़ा फैन हूँ. When I met Prathamesh, I was actually shocked. I have never seen somebody so positive, so amazing. So please welcome Prathamesh, our newest boathead. मैं गया था एक ब्रेल लर्निंग डिवाइस डेमोन्स्ट्रेट करने, पर जब वापस आया तो किसी ब्रेल लर्निंग डिवाइस का डेमोन्स्ट्रेटर नहीं बल्कि बोट हेड बन गया. Undying passion to achieve your goals and love for boat. That's what being a boathead is all about. मुझे बोट की टैगलाइन बहुत पसंद है. Do what floats your boat means follow your passion. और मैं इस बात में काफी ज्यादा बिलीव करता हूँ. Do what floats your boat. So we did everything to bring a smile to his face. आप सभी ने ये तो सुना ही होगा कि जब आप किसी चीज को पूरे मन से चाहते हो तो पूरी कायनात आपको उस चीज से मिलाने में लग जाती है. आज ऐसा ही कुछ मुझे भी फील हो रहा है. He got a chance to live the boat life as he was invited to the office as a special guest. प्रथमेश, अगर हम आपको एक दिन का सीईओ बनाते हैं तो आप क्या करोगे? कि आपको 2 दिन की छुट्टी. इससे थोड़ी छुट्टी, हाँ, जैसे सैटरडे संडे है, छुट्टी तो है ही, ठीक है. He aspires to be a motivational speaker when he grows up. And so we gave him a stage to speak his mind and inspire everyone. भले ही किसी का विजन ना हो, पर उसकी लाइफ का विजन होना बहुत जरूरी है. ये वही दिल्ली है जहाँ पे 16 मंथ्स की एज में मेरा ऑपरेशन हुआ. ये वही दिल्ली है जहाँ पे डॉक्टर्स ने मेरे पेरेंट्स को कहा कि अब इसका विजन आ पाना बहुत मुश्किल है. इत्तेफाक तो देखिए, आज इसी दिल्ली में मैं बोट के टॉप लीडरशिप के बीच में बैठकर मोटिवेशनल स्पीच दे रहा हूँ. But this is just the beginning. To ensure that this immensely talented boathead gets the opportunities that he deserves, we crafted a unique scholarship for him in the form of a special needs instructor. अमन सर को, बोर्ड की पूरी टीम को थैंक यू सो मच, उन्होंने जो प्रथमेश के लिए किया. ऐ जिंदगी तू मुझे कब तक रुलाएगी, ऐ जिंदगी तू मुझे कब तक रुलाएगी. मेरी हिम्मत देखकर तू भी रुक जाएगी. मेरी बार बार कोशिश करने की जिद से, मेरी बार बार कोशिश करने की जिद से एक ना एक दिन तू भी मुझे हंसाएगी.